পশ্চিমবাংলার দার্জিলিংয়ের কাঞ্চনজঙ্ঘা পর্যটকদের আকর্ষিত করে দেশ বিদেশ থেকে প্রচুর পর্যটক দার্জিলিংয়ের কাঞ্চনজঙ্ঘা পর্বত দেখতে এবং এখানকার ঐতিহ্যবাহী টয় ট্রেনের আনন্দ নিতে আসেন কয়েকদিনের ছুটি পেলেই বাঙালিরা পর্বতের টানে ছুটে আসেন এখানে দার্জিলিংয়ে এসে সবাই কম দামে হোটেল খোঁজ করতে থাকেন আমরা আপনাদের ঘরোয়া পরিবেশ এবং অপেক্ষাকৃত সুলভ মূল্যে এক হোটেলের খবর নিয়ে আপনাদের সামনে এসেছি দার্জিলিং বাজারের মাঝখানে ঘরোয়া পরিবেশে তৈরি করা হয়েছে উমা নামের এই হোটেল হোটেলের মালিক এক মহিলা ছোটবেলায় তার বাবার মৃত্যুর পর মামার কাছে মানুষ সেখানে তিনি ইংরেজিতে এম এ পাস করার পর কাশিয়াংয়ের নেপালি পরিবারে বিয়ে হয় তার স্বামীর হোটেলের ব্যবসা ছিল কিছুটা জ্ঞান থাকার কারণে কাশিয়াং থেকে ১৯ বছর আগেই দার্জিলিংয়ে এসে একটা ছোট্ট হোটেল নিয়ে ব্যবসা আরম্ভ করেন ধীরে ধীরে সেই হোটেল আধুনিকতায় ছোঁয়ায় আনা হয় বর্তমানে গুগল খুললে এই হোটেলের ঠিকানা ও ফোন নম্বর পাওয়া যায় বর্তমানে উমা হোটেল পর্যটকদের আকর্ষণ করছে এই হোটেলের ব্যবহার পরিবেশ এবং অপেক্ষাকৃত কম দামের হোটেলের কারণে সবাই ছুটে আসছে তাহলে দেরি না করে আসুন দার্জিলিং বাজারের মাঝখানে হুমা হোটেলের আতিথ্যতা নিতে मेरा 18 इयर्स हो गया अठारह साल अच्छा दार्जिलिंग से जैसे आपका टूरिस्ट लोग कोई एयरपोर्ट से आता है कोई एनजीपी से आता है तो उन लोग मुझे अगर कांटेक्ट करेगा ये मेरा जो होटल है होटल मेरा एक होटल है होटल उमा ये मेन प्रोपर दार्जिलिंग टाउन में है और एक मेरा होम स्टे है होम स्टे का नाम है उबेला धिला ये दोनों गूगल में भी है गूगल पेज में है उसमें फोन नंबर वगैरह है वो कॉन्टेक्ट करके आ सकते हैं अगर कॉन्टेक्ट करने से अगर उन लोग को ट्रांसपोर्टेशन सर्विस चाहिए जैसे पिकअप करने का इधर का साइट वगैरह करने का और इधर से ड्रॉप करना ये सब एवरीथिंग मैं अरेंज कर देता हूँ सही रेट में एकदम रिजनेबल प्राइस में मेरा होटल का प्राइस भी रिजनेबल और प्लस होम स्टे का प्राइस भी रिजनेबल प्राइस में सही सर्विस देता है। जैसे मेरा मैं तो मेरा दो साल में मेरा पापा देता हुआ था उसके बाद मेरा मम्मी ने मुझे बहुत वो करके स्ट्रगल करके पालकोस के बड़ा किया आ, मैं खुद भी खुद वो किया आ, जैसे मैं इंग्लिश में गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से एम किया उसमें तो से मेरा मामा मम्मी का तो हंड्रेड परसेंट वो है आ, उसके बाद मेरा शादी हो गया शादी हो के मैं पहले गैंगटॉक में आया था गैंगटॉक में मेरा हस्बैंड नेपाली है तो उनका तो अभी पूरा सपोर्ट मिला ये बिजनेस में जो ग्रोथ करने के लिए हंड्रेड परसेंट उनका ही सपोर्ट है मेरा हस्बैंड का है सपोर्ट है उन्होंने वो ही सीखा पहले आके हम लोग गैंगटोक से आपका दार्जिलिंग आ गया दार्जिलिंग से आ, मेरा पहले एक होटल ले लिया और उसके बाद में हम लोग ये होम स्टे भी स्टार्ट किया ऐसा करके सब रहे भगवान कृपा से वही भगवान ही साथ दिया हम लोग को हेल्प किया